माय चैनल विच इज़ IT विद सोनिया राजपूत। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपका लैपटॉप या पीसी ऑन होने पर बहुत ज़्यादा शोर करता है तो इसकी क्या रीज़न है और इसका क्या सॉल्यूशन है। तो जनाब, रीज़न इसकी ये है कि आपके लैपटॉप या पीसी के जो फ़ैन है उसमें डस्ट आ चुकी है और सॉल्यूशन ये है कि हमने इसको रिमूव करना है। कैसे रिमूव करना है मैं आपको दिखाती हूँ, मगर पहले आप इसका नॉइज़ सुन लें। ये आप सुन सकते हैं कि पीसी में से कितनी लाउड साउंड आ रही है और ये कंटिन्यूसली साउंड इसके फ़ैन में से आ रही है। और यहाँ हमें ज़रूरत है एक अदर स्क्रू ड्राइवर की। वो हम पास रख लेते हैं और इसके कवर को रिमूव करते हैं। इस स्क्रू ड्राइवर से हम इस फ़ैन को ओपन करेंगे और यहाँ पे इसके दो स्क्रूज हैं, एक ये और एक ये राइट साइड पे। इन स्क्रूज़ में स्प्रिंग है तो इसलिए हम इनको रिमूव नहीं करेंगे, बस थोड़ा सा लूज़ कर देंगे ताकि हम इजीली अपने फ़ैन को यहाँ से रिमूव कर पाएँ। फ़ैन क्लियर है बट जो इसका पैसेज है उसमें बहुत सारी डस्ट है। मैं आपको दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हैं कि जो फ़ैन के एग्ज़िट एरिया में डस्ट है, ये देखिए बहुत सारी डस्ट है यहाँ पे। इसको हमने बहुत सॉफ्टली रिमूव करना है ताकि ये जो इसके ब्लेड्स हैं ये डैमेज ना हो पाए। तो इसके लिए मैं एक ओल्ड टूथ ब्रश को यूज़ करूँगी और इसकी डस्ट को सॉफ्टली बाहर की तरफ रिमूव करूँगी। यहाँ आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम क्लीनिंग जितनी भी हम कर सकते थे वो हम कर चुके हैं। तो ये फ़ैन जहाँ से हमने निकाला था वहीं पे अब एडजस्ट कर देते हैं। पहले ये वाली साइड अंदर जाएगी और बहुत ही सॉफ्टली। स्क्रूज़ चूँकि स्प्रिंग के साथ थे इसलिए यहाँ पे अभी तक अटैच्ड हैं। बस अब हमने इन्हें टाइट करना है। और इसके लिड को भी वापस लगा देते हैं। कंप्लीटली नॉइसलेस है, बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रही। यानी हमारी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो चुकी है। तो बस ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो ठीक है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, स्टे ट्यून्ड।